सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम हैं BIC पे, बुध इंटरनेशनल सर्किट पे। हम इधर ट्रैक डे करने आए हुए हैं और इधर ISB का ट्रैक डे हो रहा है, जो भी रेड लाइन रेसिंग स्टोर के साथ में एसोसिएट करके हम ट्रैक डे जो करते हैं। तो इस ट्रैक डे में मैं आपको अपनी बाइक भी अनरिवील करूँगा। मैंने उसमें कुछ पेंट स्कीम में चेंज करा है, तो वो पेंट स्कीम में मैंने क्या चेंज करा है मैं आपको दिखाऊँगा। और अभी तक मैंने कहीं पर भी पोस्ट नहीं करी है वो। और यहाँ दो लोग भागते हुए आ रहे हैं। तो इधर मैं अपनी बाइक भी अनरिवील करूंगा। तो अब आज मेरी बाइक देख सकते हो। अगर अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे हैं, मैं वहाँ पर पिक्चर्स पहले आ जाएंगी और ब्लॉग में मैं बाइक को बाद में अनरिवील करूँगा। तो आप मेरे को फॉलो कर लो। इधर नीचे आपको आईडी आ रही होगी, तो आप जाके फॉलो कर सकते हो। और चलते हैं, आपको ट्रैक डे दिखाते हैं आज क्या हो रहा है इधर।
बस अभी थोड़ा बहुत ट्रैक होके आए हैं हम। बहुत ज़्यादा भीड़ है। अब ज़्यादातर लोग क्या होता है इसी टाइम पे चला रहे होते हैं, शाम के टाइम में, क्योंकि शाम में क्या होता है गर्मी नहीं होती ज़्यादा। तो अभी है थोड़ा सा ह्यूमिडिटी हुई है, पर अच्छा है वेदर, ट्रैक अच्छा है, बहुत सही ग्रिप आ रही है और बस एंजॉय कर रहे हैं। सो इस बार भी सेम चीज़ हो रही है कि यहाँ पर ट्रेनिंग स्कूल हो रहा है और ओपन सेशंस हो रहे हैं। तो मैं जो कर रहा हूँ, मैं तो ओपन सेशन कर रहा हूँ और मैं पर्सनली कई लोगों को ट्रेनिंग दे रहा हूँ और सस्पेंशन भी सेट करा है मैंने बहुत सारी बाइक्स का, और कई लोग बहुत अच्छा राइड कर रहे हैं आज इस ट्रैक डे पे। सो डे 2 भी कंप्लीट हो चुका है और ये रही दोनों बाइक्स सेम। अभी थोड़ा सा अंधेरा हो गया हुआ है, थोड़ा लेट हो गए हम इसीलिए, और बस ये रही दोनों बाइक्स।